हेलो दोस्तों, हम रेडी हो चुके हैं सिवनी के लिए। इंजन में नॉइस प्रॉब्लम। प्रदीप चलिए जी। चलते हैं छिंदवाड़ा सिवनी की ओर। चलते हैं बाईपास की ओर। बाईपास से जाते हुए हम मंदिर के दर्शन किए। ये आ गया अपना टोल प्लाजा। टोल प्लाजा पे कटाया अपन ने टोल। प्रदीप चलते हैं जी। छिंदवाड़ा डोंट डिस्टर्ब। ये गाड़ी के पास पहुंच गए हैं। प्रदीप जी। बहुत आवाज़ आ रही थी इंजन से पिस्टन पे, और इसका बैक फ्लो भी था। आपको क्या लगता है, राय बताइए। तो इसमें हमने कूलेंट भी चेक किए और इसका इंजन ऑयल भी चेक किए। इसकी आवाज़ सुनिए।